मेरे घुटने में कभी कभी आवाज आता है। ये बहुत ही कॉमन कंप्लेंट है। जो पेशेंट्स मेरे पास आते हैं उनको कोई पेन नहीं रहता है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं रहता है, बट सिर्फ उनको आवाज का प्रॉब्लम रहता है। क्या ये नॉर्मल है? चलिए जानते हैं। मैं हूं डॉक्टर सोहेल खान, सन हॉस्पिटल पूना से। मैं ऑर्थोपेडिक सर्जन हूं, पिछले 13 ईयर्स से प्रैक्टिस कर रहा हूं। और मैंने ये कम से कम हर ओपीडी में एक या दो पेशेंट मैं ऐसे देखता हूं जिनको घुटने में आवाज आते रहते हैं। तो आवाज आना ये कंप्लीटली नॉर्मल है। अगर आपको पेन नहीं है तो कार्टिलेज से, लिगामेंट से, या आप जैसे ये आवाज सुन रहे हैं इससे ये आवाज आ सकते हैं। कार्टिलेज टू कार्टिलेज रब होने से भी आवाज आता है। इन पेशेंट्स को ये रहता है, चिंता रहती है कि क्या मेरा घुटना जल्दी तो नहीं खराब हो जाएगा। हर बार मैं बैठता उठता हूँ तो क्लिकिंग साउंड आता है। तो मैं क्या कर सकता हूँ इसके लिए? एक चीज आप कर सकते हैं, आप आपका कैल्शियम, विटामिन डी, विटामिन B12, ये सारी चीजें जो न्यूट्रिशनल फैक्टर्स रहते हैं ये चेक करके देख सकते हैं कि आप इसमें डेफिशिएंट तो नहीं है। और अगर डेफिशिएंट है तो कोलेजन, विटामिन डी, कैल्शियम, B12, मल्टीविटामिन, ये सब का आप सेवन करके, एक्सरसाइज करके देख सकते हैं कि क्या ये आवाज गायब हो रहा है। और अगर फिर भी आवाज है बट आपको पेन फ्री है तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं। बट अगर आपको इसमें पेन होता है तो डेफिनेटली इन्वेस्टिगेट करना रहता है। इसमें MRI किया जाता है।